गाइस, स्वागत है आप सब लोगों को सपमिल हैक्स की आज की इस नई एपिसोड पे। गाइस, एक प्रॉब्लम हो गया था, इसीलिए मेरा जो ये चैनल का नाम है, पहले जो क्रिएटिव आइडियाज था ये मेरे को चेंज करना पड़ा। तो कोई टेंशन लेने का नहीं, क्योंकि बंदा भी वही है, वॉइस को उसका भी वॉइस भी वही है, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ आज की इस दमदार अपडेट पे, ठीक है। बहुत मज़ा आने वाला है, तो लास्ट तक देखते रहिए। आज सुबह सुबह जो दमदार अपडेट मिला मेरे को वो ये है कि रियलमी के ऊपर, ठीक है। तो रियलमी के ऊपर क्या है, रियलमी का जो 10 का अपडेट आया था, जैसे कि रियलमी X2 में 10 का एंड्रॉइड 10 का जब अपडेट आया था, उसी अपडेट के बाद बहुत सारे बग्स निकल के आया था। जैसे कि ऑडियो में बहुत दिक्कत था, जैसे कि PUBG में कैमरा में, फ्रंट फेसिंग कैमरा में ऐसे बहुत दिक्कत था, ठीक है। कैमरा के जो फोटो लेने के बाद जो ब्राइटनेस का, मतलब लाइटिंग का कुछ इश्यूज था, ठीक है। वो आप लोग शायद ऑलरेडी फेस कर चुके हो, ठीक है। फेस नहीं कर चुके तो उसका सोल्यूशन हो गया। 27 अप्रैल को एक अपडेट दिया गया है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। उसी अपडेट में वो सभी जो बग्स था उसको सॉल्यूशन करने का कोशिश किया गया, और वो बहुत हद तक, मतलब 99% तक सॉल्व हो गया, ठीक है। लेकिन ये सॉल्व होने के बाद बहुत बड़ी दिक्कत जो हो गया वो है कि कैमरा का जो बैक और फ्रंट दोनों में से ऑडियो काम करना बंद कर दिया, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन, इसका अपडेट आज आया सुबह, ठीक है। तो मेरे को सुबह मिला, मेरे को पता नहीं रात को आया होगा, ठीक है, बट सुबह मिला तो मैंने अपडेट किया हुआ है। और आप जो आज वीडियो ये देख पा रहे हो वो उसी की बदौलत है, क्योंकि मेरे को उसी कैमरा से, उसी फ़ोन के जो रियलमी के X2 के जो फ़ोन से उसमें से रिकॉर्ड करना पड़ता है। तो मैं उसी के फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो फिर उसके कारण से आज रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ। लेकिन उसी का कारण, मतलब उसी वजह से बहुत दिन से कुछ कर नहीं पा रहा था। लेकिन उसका एक सॉल्यूशन था, पहले एक सॉल्यूशन था कि जो है गूगल से एडिशनल सेटिंग्स पे जाने के बाद वॉइस मैच जो होता है उसमें जाने के बाद एक है गूगल का एक ऑप्शंस था, उसको बंद करने से आपको वो मिल जाता था, ठीक है। किसी के फ़ोन पे अभी अपडेट नहीं आया होगा तो वो आप कर सकते हो, ठीक है। जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ऐसे सेटिंग्स कर लो तो वो हो जाएगा। लेकिन X2 के जो सीरीज पे अभी अपडेट आ गया तो उसमें से वो ऑप्शन चालू करने से भी अपना वॉइस फ्रंट फेसिंग पे और बैक कैमरा पे अच्छे से सुनाई देता है, ठीक है। जैसे कि आप सुन रहे हो मेरा ये रिकॉर्डिंग, ठीक है। तो यही आज का सबसे बड़ा अपडेट था। तो मैं और एक चीज़ बता देता हूँ आपको, रियलमी के फ़ोन पे या तो कोई भी फ़ोन पे कोई भी बग्स पता चले या तो कोई भी प्रॉब्लम आए, डायरेक्टली उसके जो कस्टमर केयर होता है, जैसे कि MI में या तो दूसरे किसी में, सब में एक सपोर्ट रहता है कस्टमर केयर का, ठीक है। तो उसी सपोर्ट में जाके मैं उनके जो कॉन्टैक्ट्स होता है, कॉन्टैक्ट्स जो भी है, उसमें जाके वो आपका जो प्रॉब्लम्स है वो शेयर कर देना उनके साथ, ठीक है। वो शेयर करने के बाद आपको वो लोग बहुत कोशिश करते हैं कि वो दूसरे अपडेट से उसको सॉल्व किया जाए, ठीक है। क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा लगा ये है कि 27 को मैंने कांटेक्ट किया था रियलमी के जो कस्टमर केयर है उनके साथ। तो उन लोगों ने बोला कि हम एज सुन एज पॉसिबल उसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे, तो उन लोगों ने करके भी दे दिया, ठीक है। तो वो अच्छी बात है, तो वो कर सकते हो। वो मैं रियलमी के सेटिंग्स में दिखा देता हूँ कि रियलमी के जो सॉफ्टवेयर अपडेट आता है उसमें जाके आप फीचर्स में जाके नीचे जो लिंक आता है कि c.realme.com, उसमें जाके आप आपका जो प्रॉब्लम्स है वो बता सकते हो उन लोगों को, कस्टमर केयर जो होता है। तो उसमें आपका जो सॉल्यूशन है वो उन लोग समझते हैं और वो लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सब फ़ोन में है, बाकी सारे फ़ोन का तो सेटिंग्स अलग हो सकता है, लेकिन किसी का तो ऐप्स है रियलमी का, जैसे कि ऐप्स रियलमी का है लेकिन मैंने इंस्टॉल नहीं किया था, तो मैं उससे काम चला लिया ब्राउज़र से, तो हो गया सो, ठीक है। तो यही था आज का सबसे बड़ा अपडेट। तो बने रहिए मेरे साथ।
गाइस आज का यही अपडेट था। और आप लोगों को दूसरे कुछ फोन्स के दूसरे कुछ टैग्स मतलब जो भी आप लोगों को चाहिए अपडेट, ठीक है, टैग के बारे में, या तो ऐसे नॉर्मल सी जो चीज़ें सिक्योरिटी पैच और सिक्योरिटी की जो भी चीज़ें किसी भी बारे में आपको अपडेट चाहिए तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दो नीचे। और स्टे सेफ, स्टे होम। अभी जो सिचुएशन है इसी सिचुएशन में घर पे रहने का